अरे बाप रे दोस्तों, अगर इसका बस चले तो ये बंदा क्रिस्टियानो रोनाल्डो को भी कंगाल कर देगा। दरअसल दोस्तों, ये अपने देश का सबसे अच्छा मोबाइल कवर बनाने वाला कलाकार होता है। एक दिन रोनाल्डो इसके पास आता है और कहता है मेरे आईफोन के लिए एक कवर बनाओ। तो ये लड़का कहता है ठीक है बन जाएगा। रोनाल्डो बोलता है ऐसा कवर बनाना जो खूबसूरत के साथ साथ मजबूत भी हो। तुम्हें पता है मैं फुटबॉल खेलता हूँ और मैदान में कभी कभी फुटबॉल लगने से मोबाइल टूट सकता है। लड़का जवाब देता है सर आप टेंशन मत लें, जैसा आप कह रहे हैं वैसा ही कवर बनेगा। फिर वो कवर बनाने में लग जाता है। 1 से 2 घंटे की मेहनत के बाद वो आखिरकार ऐसा कवर बनाता है जिसे देखकर आप हैरान रह जाएंगे। आगे देखने से पहले अगर आप मुस्लिम हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, अगर आप हिंदू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप क्रिश्चियन हैं तो कमेंट करें। देखते हैं कौन जीता है। पिछली वीडियो में मुस्लिम जीत गए थे। आखिर में देखिए इस बंदे ने कितना खूबसूरत और मजबूत कवर बनाया है।